अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आमिर और आप देख रहे हैं एजेड रिपेयर। तो जैसा कि आपने देखा है दोस्तों, आज हमारे पास है सैमसंग का डबल डोर रेफ्रिजरेटर। इस वाले फ्रिज के फ्रीज़र से जो है दोस्तों बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है। यहाँ पे आप सुन ही सकते हो दोस्तों कितनी ज़्यादा इसकी नॉइज़ आ रही है फ्रीज़र से। इस तरह की प्रॉब्लम अगर दोस्तों आपके घर पे होती है किसी भी कंपनी के फ्रिज में, तो बने रहिए हमारे साथ लास्ट तक इस वीडियो में। मैं लास्ट में बताऊंगा कि आप अपने इस प्रॉब्लम को किस तरह घर पे ही ठीक कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने इसका डक्ट खोल लिया है और इसके अंदर में इनर साइड में बहुत ज़्यादा बर्फ़ जमी है और कॉइल ने डक्ट को पकड़ लिया है। बर्फ़ में पूरी कॉइल अटक गई है। देखिए दोस्तों, इसी वजह से ये खुल नहीं रहा है। तो हमको कुछ देर के लिए इसको बंद करके रखना पड़ेगा फ्रिज को। उसके बाद हम इसको खोल सकेंगे सही तरीके से। और अगर आपने दोस्तों हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें दोस्तों। और अगर आपको किसी दूसरे टॉपिक पे वीडियो अगर चाहिए फ्रिज या वॉशिंग मशीन के, तो कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों, मैं उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। ये दोस्तों हमारा डक्ट खुल गया है। अभी हम इसके तीनों कनेक्टर निकाल लेंगे। ये इसके कनेक्टर निकल गए दोस्तों। ये देखिए, जो फ्रिज में जो आवाज़ आ रही थी दोस्तों, वो आवाज़ फ़ैन की थी। फ़ैन के पास में बर्फ़ जम गया है और ये बर्फ़ दोस्तों फ़ैन के अंदर अटक रहा था, जिसकी वजह से इतनी ज़्यादा नॉइज़ आ रही थी। ये बर्फ़ को यहाँ से निकाल लेना है। ये हार्ड वाली बर्फ़ जमी है दोस्तों। इसको अगर आप ज़बरदस्ती निकालने की कोशिश करेंगे तो डक्ट का थर्मोकोल टूट जाएगा। ये थोड़ा सा राउंड शेप में हो गया है पाइप हमारा। ये हमने डक्ट को थोड़ा ज़ोर से खींच लिए थे। तो अगर दोस्तों आपके साथ में ऐसा कुछ होता है प्रॉब्लम, ये पाइप टेढ़ी होती है, तो इसे आराम से सीधी कर देना, क्योंकि ये एल्युमिनियम की होती है दोस्तों। ये लीकेज होने के चांसेस उसके बढ़ जाते हैं। तो इसको आराम से कर लेना। इसको हम पानी डाल के मेल्ट कर रहे हैं बर्फ़ को। और पानी डालने के बाद में डक्ट को अगर आप करते हैं दोस्तों साफ़, तो डक्ट को अच्छी तरीके से झटक लेना ताकि उसमें पानी ना रहे। और उसके कनेक्टर को ख़ास तौर से अच्छी तरीके से साफ़ करना है, उसमें पानी नहीं होना चाहिए दोस्तों। ये हमारा हो गया है पूरा कंप्लीट। कनेक्टर वगैरह सब साफ़ कर लिए हमने। अब इसको वापस फिट करेंगे। वही प्रोसीजर है दोस्तों, तीनों कनेक्टर लगा देंगे, दोनों फ़ैन के और सेंसर का, और डक्ट को इजीली ढकेल देंगे और लास्ट में दोनों स्क्रू लगा देंगे। देखिए अभी फ़िलहाल सब कुछ ओके है दोस्तों, प्रॉपर लगा है। और इस तरह का प्रॉब्लम दोस्तों अगर किसी भी कंपनी के फ्रिज में अगर आता है, आपका नीचे का कूलिंग बंद हो जाता है या फिर फ्रीज़र से आवाज़ आती है, तो फ्रिज को एक दिन और एक रात के लिए बंद करके रख दे। आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। अगर वो किसी पार्ट का प्रॉब्लम नहीं होगा, तो अगर पार्ट से रिलेटेड अगर प्रॉब्लम होगा सेंसर वगैरह का, तो दोस्तों वो प्रॉब्लम आपको रिपीट आएगा। फिर आपको किसी ना किसी को कंप्लेंट करके बुलाना पड़ेगा। और अगर वो पार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं होगा तो आपका फ्रिज ओके हो जाएगा दोस्तों। और वीडियो को लाइक करना ना भूले दोस्तों।